कपिलेश्वरंक बाहुडा जात्रारे लागी हेला दारुभोग। खोर्धा जिला टांगी ब्लक निराकारपुर अंतर्गत डिया पंचायतर डिया ग्रामर बहु प्राचीन शैवपीठ बाबा कपिलेश्वरंक बाहुडा जात्रारे अनुष्ठित होइछि दारुभोग कार्यक्रम। एही बाहुडा जात्रारे मंदिर अधीनरे थिबा ग्रामडिया भोईसाही भटसाही कोलसाही मानक समेत सब एकत्रित होई परंपरा अनुसार एठे दारुभोग करा जाय। विशेष करि एही दारु अरख को पोड़ी सेथिरु अंगार बाहर करि ता सहित खार गंधक को मिश्रण करि एक बारुद प्रस्तुत करा जाय। एही बारुद को एक काठर तयारी होइथिबा नळी रे दारु को भर्ती करि एक बाण तयारी करा जाय। एही बाण भुई चंपा कहते। विशेष करि एही चंपा बाण ओडिसारे केउ जिल्लारे देखिबा को मिले नाही। एही बाणर प्रथा पूर्व पुरुषरु रहिथिबा बेले प्रत्येक वर्ष ही दारुभोग को निष्ठार सहित पालन करा जाय। कपिलेश्वरंकर द्वादशी बाहुडा जात्रा आपण माने जानथियो ओडिसार दुईटी जगार अशोकाष्टमी रथयात्रा पालन होय जोटा होउछि महाप्रभु लिंगराजंकर एवं आमर डिया शासनरे प्रभु कपिलेश्वरंकर एटा होउछि विजया रथ श्री रुक्मणा रथ एटा विजया रथ आज होउछि विजया द्वादशी। आज उडियान तंत्रपीठर परंपरा अनुसार आज ठाकुर जितेबेले मंदिर विजय करिवे ता पूर्वरु रातिरे रथ टणार जो परंपरा विश्व इतिहासरे एटा लिपिबद्ध होइकि रहिछि। रातिरे एठी रथ जीव रथ पहुँचला परे बाण पाए आगे सेठी पणाभोग हबो। पणाभोग परे आपण माने देखिबे आतशबाजी हुए जोटा बाण दारु भोगर परंपरा एठी रहिछि। ता सहित विशेष करि बाहुडा दिन रातिरे रथ भिड़ा होई बाबा कपिलेश्वर रथरे रथारूढ़ होई मंदिर को बाहुड़ा समय मध्यरात्रि एही दारुरे प्रस्तुत होइथिबा चंपा बाण को ग्रामवासी को द्वारा अग्नि संयोग करी बाण करा जाय। एक परंपरा ऐतिह्य संस्कृति कला भास्कर्य ग्राम जोठी पांच दिन कपिलेश्वर ग्राम सदर आसती रथारूढ़ हो एक ऐतिह्यपूर्ण ग्राम जोठी बौद्ध गणपत्य सौर शक्त शैवर मिलन स्थल यह हूँ कपिलेश्वर पीठ अशोकाष्टमी। एही चंपा बाण को देखिबा पाई बहु दूर दूरतरु बहु लोक मध्ये एठाको आसिथांदे। बहुत वर्षर ए परंपरा ए आमर जो चारि गाँ डिया कोलसाही भट्टसाही भोगसाही ए राजप्रतिष्ठित गाँ ए राजा कपिलेन्द्र देव समय गाँ ये भोईसाही भोईवंशर राजा शेष स्वाधीन राजा मुकुंद देव नाम अनुसार ये गाँ भोईसाही रखा जाए। ये गाँव में बाबा कपिलेश्वर और ग्रामेश्वर यात्रा ये यात्रा बहुत वर्ष धरिक आज हजार वर्ष पुराणी जत्रा खोर्धा निराकारपुर सुकांत पट्टायक रिपोर्ट प्रतिद्वंदी।